250 का पड़ जाएगा। और फ्रेंड्स ये देखिए मेरे पास मेम्ब्रेन है ढेर सारी। इसी तरीके से ये 100 TDS की मेम्ब्रेन है, ये लो TDS की मेम्ब्रेन है, ये वाली हाई TDS की मेम्ब्रेन है। और दोस्तों ये मेरे पास मेम्ब्रेन, ये वाली मेम्ब्रेन हाउसिंग है। मेरे पास कई तरीके की मेम्ब्रेन हाउसिंग है फ्रेंड्स, और आप सभी देख सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स मेरे पास टेफलॉन टेप एंड ये RO की ठुठी, और ये फ्लोट स्विच, और ये एल्बो वगैरह हैं दोस्तों। ये नीचे देख सकते हैं आप एल्बो वगैरह सभी प्रकार के पार्ट्स मेरे पास। और ये है FR 250-300 तक के FR मेरे पास दोस्तों। और इसी में ही और ज़्यादा मेरे पास ये एल्बो वगैरह है सभी तरह की, ये एल्बो, उस एल्बो, और यहाँ पर मेरे पास ढेर सारी पन्नी में भी एल्बो है। तो दोस्तों ये देखिए मेम्ब्रेन और भी है, और हाई TDS की मेम्ब्रेन दोस्तों आज ही हमने माल और मंगवाया है। और ये देखिए मेरे पास कपलरी वगैरह है। और इसमें और क्या है, ये देखिए दोस्तों ये आपको पता ही है, ये है ये गीजर के साइड की डिब्बी है दोस्तों। और ये RO की SB है दोस्तों। और इसमें ये वॉशिंग मशीन के टाइमर वगैरह हैं इसी में। और ये मेम्ब्रेन की और हाउसिंग की रबड़ हैं। और ये हमारे पास वाल वगैरह हैं जब हम गैस इंस्टॉल करते हैं AC और AC वगैरह में और फ्रिज वगैरह में। तो दोस्तों आपको और सभी प्रकार के टाइप्स दिखाता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों इस फोटो में मेरे पास ये देखिए ये है फ्रिज के थर्मोस्टेट। ये दोस्तों आपको ये 200 की रेंज में होते हैं दोस्तों, और कस्टमर के 500 से 600 रेंज में लगते हैं। इसी में मेरे पास ये ठूठी में लगती है वाल वगैरह जो अपने मोटे पाइप का होता है वो है। और इसी प्रकार के मेरे पास ये सभी प्रकार के जो वेस्ट पानी का ड्रेन पाइप का होता है सभी प्रकार के पार्ट्स हैं इसी में ही। ये मेरे पास ये देखिए दोस्तों मेरे पास कैपेसिटर वगैरह है सभी प्रकार के। और आप सभी प्रकार के स्पेयर पार्ट्स यहाँ पर मिल जाएंगे। ये है SMPS है दोस्तों, ये देख सकते हैं। ये 600 रुपये का होता है दोस्तों, और इसकी 6 महीने की वारंटी होती है फ्रेंड्स। और आपको और सभी चीज़ें दिखाता हूँ मैं। और ये मेरे पास है, ये यहाँ पर मोटर वगैरह रखे हैं LG, वर्लपूल, सैमसंग की इस पेटी मेरे पास बहुत सारी ढेर सारी ये मोटरें रखी हैं। और आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ये हमारे वॉशिंग मशीन के मोटर के कवर हैं। और इसमें देखिए सील वगैरह भी है, और ये अपनी बेल्ट है। सभी बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स स्पेयर पार्ट भरा रखा है मेरे पास। और ये हमारा आपको बताइए क्या है ये। और ये हमारे पास फिर से और ज़्यादा सेल की डब्बी आ गई हैं। और ये हमारे पास देख सकते हैं आप, ये RO की पाइपें हैं जो ये रही। और ये बड़े RO के बड़े फ़िल्टर हैं। और ये टाइमर है दोस्त फ्रेंड्स, टाइमर भी हमारे पास। इसी में सभी प्रकार की चीज़ें हैं दोस्तों। अभी आपको और दिखाते हैं। अब ये देख सकते हैं हमारे पास R22 स्कैन है, और ये मात्र 700 रुपये में है। तो दोस्तों ये R22, R32 ये सभी गैसें बहुत महंगी आती हैं दोस्तों। और इसको AC में
एसी में गैस इंस्टॉल करने के लिए 2500-3000 का खर्चा आता है। और ये हमारे पास है वेल्डिंग, ये हमारे पास गैस कैन है, और ये हमारे पास पुली है हैवी क्वालिटी की बढ़िया। और ये इसमें देख सकते हैं हमारे पास सभी प्रकार के गियर बक्से हैं। और ये हमारे पास आगे हैं आरओ के पंप जो 100 GBD के हैं, और ये है 1800 रुपये का 1 ईयर वारंटी के साथ। तो दोस्तों आप सभी को इसी तरीके से। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारे पास फ़िल्टर हैं आरओ के जो, और हमारे पास ढेर सारा सामान भरा रखा हुआ है। ये चार्जिंग लाइन वगैरह, ये वाल है, ये देख सकते हैं आप। हमारे पास चाबी है, ये सर्विस मशीन की गन है। और दोस्तों आपको और दिखाता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने एक आरओ भी तैयार करके रख रखा है जो ये मात्र 5000 रुपीज़ में है, और 1 ईयर वारंटी भी है इसकी। ये देखिए इसमें 3 फ़िल्टर लगे हैं, एक कार्बन सेडिमेंट, एसबी कार्बन सेडिमेंट, और पंप और एसएमपीएस वगैरह लगे हुए हैं। और इसी तरीके से आपको दिखाते हैं, ये हमारे पास कार्बन सेडिमेंट है, ये ढेर सारे इसमें कार्बन सेडिमेंट है दोस्तों। और ये ढेर सारे फ़िल्टर है जो आरओ के फ़िल्टर हैं, बढ़िया क्वालिटी के जेन्युइन फ़िल्टर है दोस्तों हमारे पास। और आपको इसी तरीके से आरओ भी, ये देखिए दोस्तों, ये वॉशिंग मशीन की वेस्ट पानी की पाइप है, और ये पानी डालने वाली पाइप है जो हमारे पास 80 से 100 रुपये में परचेज हो जाती है आपके लिए। ये देखिए दोस्तों, छोटी से बड़ी सभी हैवी क्वालिटी या लो क्वालिटी के सभी तरह की पाइप है मेरे पास। ये देखिए दोस्तों, आरओ है मेरे पास, आरओ दोनों बढ़िया क्वालिटी के आरओ हैं, 1 साल की वारंटी, 3 सर्विस फ्री, और सभी बढ़िया क्वालिटी के आरओ हैं दोस्तों। और हमारे यहाँ आरओ परचेज करना हो तो हमारा एड्रेस ये है, ये आप सभी देख सकते हैं, ये मेरा एड्रेस है। आप सभी को कांटेक्ट करना है तो इस नंबर, ये दोनों नंबर मेरे ही हैं, तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। और हमारी ये शॉप फरूखनगर में है। ये फरूखनगर दोस्तों गुरुग्राम के पास पड़ता है, गुरुग्राम सुना ही होगा आपको। ये देखिए दोस्तों, आपको यहाँ सभी प्रकार के स्पेयर पार्ट वगैरह सभी तरीके की चीज़ें रिपेयर हो जाती हैं, आरओ, वॉशिंग मशीन, गीज़र, चिमनी, सभी तरह के। ये देखिए दोस्तों, मेरे पास एक वॉशिंग मशीन रिपेयर के लिए आ रखी हैं, और ये आरओ हमने जो यहाँ रख रखे हैं कस्टमर को दिखाने के लिए। थैंक यू। वीडियो को हमारी को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। थैंक यू दोस्तों।